वेलकम टू ऑल ऑफ यू टू सिक्स क्लास साइंस एनसीईआरटी बुक चैप्टर नंबर 14 वाटर। लेट अस लिस्ट डाउन व्हाट आर द टॉपिक्स दैट वी आर गोइंग टू स्टडी। वी विल सी द कैलकुलेशन फॉर द कंजम्पशन ऑफ वाटर एंड व्हाट आर द सोर्सेस ऑफ वाटर, व्हाट इज वाटर साइकिल, हाउ इवेपोरेशन ऑफ वाटर हैपेंस एंड देन हाउ क्लाउड्स आर फॉर्म। And followed by we'll see if there are heavy rainfall or there are no rain, what will happen. We will see few method of rainwater harvesting. So let us start. In starting of the activity, here we see that how much water we consume as a family or as a member in a year, and then we can see that how much water is consumed by a village or a town in a year. Then we will say that this amount is very large. So what are the sources of the water for this purpose? Along with this, we also consume water for industrial purpose. We use a lot of material which are made in industry, and industry uses water for producing those materials. So the water source for all these purposes is pond, lakes and river or wells. And it should be known that 2/3 of the earth is covered with water, and out of this more than 97% is covered with ocean, and ocean water is saline, which is not fit for drinking or domestic use, agriculture use or industrial use. So this saline water is not fit for any of these, which is our common use. Now let us come to water cycle. Because this we are consuming water continuously, but this water is constant, amount of water is constant. So how we are able to fulfill our requirement? Why water is not getting over from the earth at all? What is water cycle? Water cycle start with evaporation of water. It might evaporate from any open surface, from pond, from lake, from river, from ocean, or from the wet cloths or any wet surface. And it also evaporates from transpiration process of plants when plants make food. So all this vapor water goes into a small atmosphere. As we go high in the atmosphere, the temperature goes down, and we have studied earlier that water condenses when temperature is lowered, and in higher altitude this water gets condensed and clouds are formed. As we go higher, surface of earth gets cooler. At sufficient height, air becomes so cool that water vapors present in the in it condenses to form tiny drop of water called droplets, and these tiny droplets that remain floating in air and appear to us as clouds. So due to condensation of water, tiny drops of water are formed, and they remain float in air, and they are called clouds. They appear as cloud. This is how clouds are formed. And falling of these water drops, which are formed by many droplets of water coming together. So after many droplets come together, they form water drop and they fall. We call that as rain. This rain might come in forms of rain, hail or snow. And then again, when water comes on ground, most of the rivers cover long distance on land and ultimately falls into a sea or an ocean. So rain होने के बाद पूरा का पूरा पानी नदी के through जा सकता है समुद्र में. उसके अलावा भी और रास्ते हैं, water कुछ absorb होके ground में as ground water जा सकता है. कुछ पानी नदी में, river में, नदी में और लेक में, पॉन्ड में जा सकता है, जो कि वहाँ पर रह सकता है.
जो पानी ओपन सरफेस पे है, दैट सम ऑफ दी दैट सम ऑफ दोज दैट वाटर गोज बैक इन टू एयर बाय प्रोसेस ऑफ इवेपोरेशन और ट्रांसपीरेशन। ये पानी बरसा, उसके बाद तुरंत ही इवेपोरेट हो गया या ट्रांसपीरेशन के थ्रू एयर में वापस चला गया, और कुछ वाटर ग्राउंड में एज ए ग्राउंड वाटर चला गया। सो एज ओवरऑल इफ़ यू वॉन्ट इफ यू वॉन्ट टू सी वॉट इज वाटर साइकिल, वाटर फ्रॉम ओशियन एंड सर्फेसिस ऑफ द अर्थ गोज इन टू एयर एज वेपर। जो अर्थ का ओपन सरफेस है मतलब ओशियन सरफेस ऑफ अर्थ, वहाँ से वाटर इवेपोरेट होके एयर में गया एज वेपर, फिर क्या हुआ, रिटर्न्स एज रेन हेल आर स्नो एंड फाइनली गोज बैक टू ओशियन। उसके बाद वर्षा हुआ, वो वर्षा के पानी के रूप में या फिर बर्फ़ के रूप में, उसके बाद वो वापस घूम के नदी के थ्रू ओशियन तक पहुंच गया। दिस सर्कुलेशन ऑफ वाटर इज नोन एज वाटर साइकिल एंड दिस इज ए कंटिन्यूस प्रोसेस एज वी हैव सीन अर्लियर। ये पानी बरसा, उसके बाद में भी तुरंत इवेपोरेट होके या ट्रांसपीरेशन के थ्रू वो फिर से वेपर बन गया हो, तो दिस इज कंटिन्यूस प्रोसेस, वाटर रेन हैपेंस एंड इवेपोरेशन हैपेंस कंटिन्यूसली। एंड देर आर टू केसेस, इफ रेन इज हैपनिंग वेरी हैवीली और रेन इज नॉट हैपनिंग एट ऑल फॉर ए लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, देन वॉट विल हैपन। इफ देर वी इज ए लॉट ऑफ रेन देन देर विल बी फ्लड ऑल अराउंड एंड वी विल नॉट बी एबल टू हार्वेस्ट एनी थिंग, एनिमल वाटर बर्ड विल गेट फ्लडेड, क्रॉप्स विल डैमेज, मैनी एनिमल्स एंड पीपुल्स लाइफ विल गेट अफेक्टेड ड्यू टू हैवी रेन। एंड वाट इफ वाट विल हैपन इफ इट डजेंट रेन रेन फॉर ए लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, देन ड्रॉट विल कम, ऑल हार्वेस्ट विल ड्राई अप, देर विल बी डिफिकल्टी इन गेटिंग फूड एंड फॉडर। सो बॉथ केसेस आइदर नो रेन और हैवी रेन इज हार्मफुल फॉर अस। नाउ लेट अस सी हाउ कैन वी कंजर्व वाटर। वी हैव हर्ड द टर्म ग्राउंड वाटर विच इज डिक्रीज ड्रेस्टिकली, इट इज वाटर दैट इज एब्जॉर्ब बाई अर्थ सरफेस एंड गोज इन टू गोज बिलो द सरफेस ऑफ अर्थ एंड वी टेक इट आउट फ्रॉम बोरवेल्स एंड कंज्यूम ऑन ए डेली बेसिस। ड्यू टू लार्ज कंजम्पशन ऑफ वाटर फ्रॉम बोरवेल, दिस ग्राउंड वाटर इज गेटिंग रिड्यूस्ड ड्रेस्टिकली। सो हाउ कैन वी कंजर्व, देर आर टू मेथड्स गिवेन फॉर रेन वाटर हार्वेस्टिंग। वाट इज रेन वाटर हार्वेस्टिंग, इट इज जस्ट एन आइडिया, कैच वाटर वेयर इट फॉल्स, जहाँ भी पानी गिर रहा है उसको पकड़ो, उसको जाने मत दो। देर आर टू मेथड, वन मेथड इज रूफ टॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग एंड सेकेंड वन इज ड्रेन वाटर को हमको डायरेक्ट करना है टू गो इनसाइड अर्थ। तो फर्स्ट वन, तो हम रूफ टॉप वाटर को रेन वाटर को डायरेक्टली स्टोरेज टैंक में रख के एंड फिल्टर करके फॉर आवर पर्पज़ यूज़ कर सकते हैं, और रूफ टॉप वाटर को वी कैन डायरेक्ट इट टू गो इन टू अर्थ टू रिफिल द ग्राउंड वाटर। एंड सेकेंड मेथड इज अलाउ वाटर टू गो इन टू ग्राउंड डायरेक्टली फ्रॉम रोड साइड ड्रेन दैट कलेक्ट्स रेन वाटर। तो रेन वाटर जो कलेक्ट हो रहा है उसको हमको ग्राउंड में जाने के लिए अलाउ करना है। दिस इज ऑल इन दिस चैप्टर, लेट अस गो टू समरी। एज वी हैव सीन कि इंडस्ट्री के द्वारा वाटर ए लॉट ऑफ एक्टिविटीज़ के लिए या प्रोडक्शन के लिए यूज़ किया जाता है एंड ड्रिंकिंग वाटर हमको या यूजेबल वाटर हमको पॉन्ड्स लेक एंड रिवर एंड वेल्स में मिलता है एंड 2/3 ऑफ अर्थ इज कवर्ड विथ वाटर। ये दो क्या है, एक है कि जो ओशियन एंड सीज में है जो सेलाइन वाटर है, सेकेंड है वाटर बॉडीज में है जो लैंड पे हैं वो पॉन्ड लेक रिवर्स एंड वेल्स है। एक यहाँ पे ओशियन के बारे में एक पोएम का छोटा पार्ट दिया हुआ है, राइम ऑफ एंशिएंट मरीनर विच डिस्क्राइब्स द प्लाइट ऑफ सेलर ऑन शिप लॉस्ट इन ओशियन। नेक्स्ट वी गो, वाटर साइकिल क्या होता है, वाटर साइकिल के लिए कुछ छोटा छोटा पार्ट्स हैं। वाटर साइकिल हैपन ड्यू टू इवेपोरेशन, ये क्या है कि व्हेन वी हीट वाटर चेंजेस इनटू वेपर, वाटर वेपर्स बिकम्स पार्ट ऑफ एयर। इवेपोरेशन टेक्स प्लेस फ्रॉम ऑल ओपन सर्फेसिस ऑफ वाटर एंड इवेपोरेशन ऑफ वाटर इज ए स्लो प्रोसेस।
एब्जॉर्ब वाटर बाय प्लांट इज यूज फॉर फोटोसिंथेसिस। अब प्लांट हमको खाना बनाने के दौरान फोटोसिंथेसिस के दौरान वो पार्ट वाटर एब्जॉर्ब करते हैं, तो वाटर का कुछ पार्ट खाना बनाने में यूज़ करते हैं, कुछ रिटेन करके रखें एंड कुछ वेपर की तरह लॉस किए एज ड्यूरिंग ट्रांसपीरेशन। नेक्स्ट हाउ क्लाउड्स आर फाउंड, जब ये वेपरेशन से वाटर वेपर जाता है ऑन सफिशियंट हाइट पे, इन व्हेन वी गो हायर एल्टीट्यूड इन एटमोसफियर, जो टेम्परेचर है वो कूल डाउन हो जाता है एंड वाटर वेपर प्रेजेंट बी कंडेंसेस एंड दे फॉर्म टिनी ड्रॉपलेट्स, और फिर वो टिनी ड्रॉपलेट्स मिल के ड्रॉप बना के रेन करते हैं। और क्लाउड कैसे बनता है, टिनी ड्रॉपलेट्स वो एयर में फ्लोट करते रहता है तो हमको क्लाउड जैसा दिखता है, एंड वो टिनी ड्रॉपलेट जब मिल के मल्टीपल ड्रॉपलेट मिल के एक वाटर ड्रॉप बनाते हैं एंड वे हैवी हो जाते हैं कि फ्लोट नहीं कर सकते, तो पानी की तरह वो गिरते हैं, तो वी कॉल दैट रेन। और वो ज़्यादा ठंडा होने बर्फ़ भी बन के बर्फ़ जैसा गिर सकते हैं, तो हम उसको हेल और स्नो बोलते हैं। मोस्ट ऑफ द रिवर, यह है कि पानी हमारा अल्टीमेटली रिवर के थ्रू ओशियन और सी में चला जाता है। ग्राउंड वाटर क्या है कि जो पानी वर्षा हुआ वो कुछ पानी ज़मीन के अंदर गया तो उसको हम ग्राउंड वाटर होता है बोलते हैं एंड दैट वी यूज एज यूज फ्रॉम बोरवेल। और जो रेन वाटर हुआ वो कुछ पानी तुरंत का तुरंत ही इवेपोरेशन और ट्रांसपीरेशन के थ्रू वेपर एयर में जा सकता है। नाउ ओवरऑल वाटर साइकिल क्या हुआ, वाटर फ्रॉम ओशियन एंड सरफेस ऑफ अर्थ गोज इनटू वेपर एंड रेन रिटर्न एज रेन हेल और स्नो एंड फाइनली गोज बैक इनटू ओशियन। दिस इज कॉल्ड वाटर साइकिल द होल। ये मोटा मोटी एक सर्कल में देखना चाहेंगे तो कैसा है कि एक तरफ से स्टार्ट करते हैं कि वाटर बॉडीज रिवर पॉन्ड से या ओशियन से पानी इवेपरेट हुआ, फिर उसके बाद क्या हुआ, इवेपरेट होने के बाद क्लाउड बना, क्लाउड बने वापस रेन हुआ, रेन होके फिर वाटर बॉडीज एंड ओशियन में पहुंचा, फिर उधर से इवेपरेट होके फिर क्लाउड बना। ये दिस इज ये वाटर साइकिल का मोटा मोटी, ये एक कंटिन्यूस प्रोसेस है। ड्यू टू वाटर साइकिल, जो इतना वाटर का कंजम्पशन है ऑन ग्राउंड उसके बावजूद भी हम अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर इज इंश्योर्ड ऑन लैंड। इंडिया में यूजुअली जो रेन होता है मानसून सीजन में होता है, एक्सेस ऑफ वाटरफॉल रेनफॉल और नो रेनफॉल बहुत चीज डेंजरस, एक्सेस हो जाने पे हमारा क्रॉप डोमेस्टिक एनिमल प्रॉपर्टी एंड लाइफ का लॉस होता है, एंड नहीं रेन करने पे वो ड्रॉट हो जाता है, हमको फूड एंड फोडर पाने में डिफिकल्टी होगा, वाटर लेवल इन पॉन्ड्स एंड रिवर एंड वेल सब जगह लो हो जाएगा, तो पानी का भी कमी हो जाएगा। ऑलमोस्ट 97% ऑफ वाटर इज सेलाइन, दैट इज प्रेजेंट इन ओशियन और सीज, तो लेस देन 3% ऑफ वाटर इज नॉन सेलाइन वाटर, एंड उसमें से भी मोस्ट ऑफ द वाटर इज इन द फॉर्म ऑफ आइस, दैट इज प्रेजेंट इन पोल्स, तो ओनली ए लिटिल परसेंटेज ऑफ ओवरऑल ऑफ वाटर इज प्रेजेंट इन रिवर पॉन्ड एंड ग्राउंड वाटर विच इज यूजेबल बाई अस, विच वी यूज ऑन डेली बेसिस। रेन वाटर फॉर हार्वेस्टिंग क्या है, इसका यही है बेसिक आइडिया कि कैच द वाटर वेयर इट फॉल्स, ये हमें एक तरीके से हम वाटर जहाँ बरसा उसको रखते हैं हम एंड देन वी यूज इट फॉर लेटर। इसके लिए दो तरीके बोला, एक रेन रूफ टॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग, उसमें क्या है कि रूफ टॉप वाटर जो पे रेन आया उसको हम स्टोरेज टैंक में रख के लेटर यूज़ करें, या फिर उसको डायरेक्ट हम पीट में डाल दें कि जहाँ से वो ग्राउंड वाटर रिचार्ज करेगा। सेकंड है क्या कि रोड साइड ड्रेन्स को हम ग्राउंड में डालें जिससे कि वो पानी ग्राउंड वाटर में चला जाए। थैंक यू ऑल, लेट अस मीट इन नेक्स्ट।